There are so many present here, their eyewitness. How could they be prachar in Mathura? Every day, two or three programs at night. Every day, midnight used to come back. Sometimes 12:30, sometimes 1 AM we are coming back in mod. Only Sipat Premanand used to be in mod and Pujari, and all used to go with him. And going in Western world, there's so many Western devotees are here. How much difficulties are there? So much opposition. Still Gurudev preach like a lion. None can check him. Gurudev used to say, the cup of a lion also a lion. He can jump from here to there and take his food. None can check him. So what Gurudev did? So when Gurudev ordered me to do PhD, in second PhD, I did about him, the Supreme Treasure Srila Gurudev. If you read that book, then understand what is his contribution for the world. There are so many speakers are here, and who has served Gurudev in his last days, all are present here. I'm remembering all of them, somebody depart for London, some in Malaysia, so many places devotees are serving. So if they will present all of here, then it's very good how they serve day and night wholeheartedly. I have so many times to speak the glory about Gurudev. So there are so many honorary guests has come and the Vaishnavas has come. We want to listen from them. So I am finishing my lecture here only praying that our Purvacharya, he told Kripakori Krishnamore Diyachila Sangha Satandra Krishna Richa Kaila Sangha Bhanga. Krishna being merciful, give us association, and Krishna is supreme independent. He has taken out Srila Gurudev from our Sangha. There is no other way to express our idea. And how to give Puspanjali to Srila Gurudev, that our language. So I am from him for 79. So, Vajana Sipat, Vajana Puga, Ramchandra Prabhu, they are telling they will make museum. And I told, what we keep in museum? They told, what Gurudev used is in his life, you want to put him in like a showcase, then everyone will see. My mind was so disturbed, still I am very disturbed. I could not fix my mind yet. So I requesting them, if you put me in a showcase, then everyone can see that Gurudev has used me from 79. So if they can do that, it will be very good for me and my life will be successful. One more thing, when Gurudev was present in this world, being his personal servant, I have to be very strict for his health. The Gurudev told that I may depart from this world long, long ago. The service of Madhav Maharaj, I am here so many years more. So due to his health and due to doctor's advice, I have been very strict for so many devotees. So if I knowingly enter into any offense and asking forgiveness from all devotees to excuse me, then I can continue to do that mission and serve him wholeheartedly like he has did as before. Hare Krishna. पंचा कल्पतरुभश्च कृपा सिन्धुभैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अभी हमारे मंदिर में श्री गुरु जी के अत्यंत निकटतम और योगी निरंतर उनको आह्वान करते रहे हैं और सादर सम्मान देते रहे हैं श्री अच्युत लाल मंदिर जी हमारे साथ गुरु जी के विषय में कुछ वक्त वर्ग यस्य प्रसादात् भगवत प्रसाद यस्य आप प्रसादान नगति कुतुबी ध्यायन स्मरण तस्य यशस्तु सन्निहम बंदे गुरु श्री चरणारविंदम् अनर्पित चरिं चरा करुणयावतीर्ण कलौ समर्पयत मन्नतो ज्वल रसान स्वरपिश्रियम हरिपरट सुंदर द्विकदम सुसंदीपित सदा हृदय कंदरे स्फुरत वश्य चीनंदन विर्यास श्यामलिंगां पर्यति रमित प्रेम लक्ष्मी भराणां साक्षात्कार कृपाणां अखिल मधुनिमा संपदां संप्रदाय
गांधीर्यं विभ्रमाणां उपचित्रमितश्चापुरीणां चरम्बो भूयात् आभीर नारी कुचकलशतकालंकृतिः मंगलाय वाच्यकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्री गिरिराज महाराज कृष्ण चरणारविंद में प्रणत परस्पर यहाँ मंच पर विराजमान सभी आचार्यवंद संत मंडली जति मंडली वैष्णव मंडली एवं मात्र मंडली आज भारी हृदय के साथ हम श्री भक्ति वेदांत श्री नारायण महाराज के अंतर्धान से संबंधित इस अनुष्ठान में अपने वाक पुष्पांजलि समर्पित करने के लिए एकत्रित हुए हैं। श्री महाराज जी का इस युग को बहुत बड़ा योगदान रहा। वे युग पुरुष रहे। युग पुरुष वो होता है जो कि समाज को सब ओर से छूता है, उसे दिशा प्रदान करता है। श्री महाराज जी ने इस युग को एक दिशा प्रदान की। प्रवचन करने का समय नहीं है, पर इस युग को प्रभावित करने में तीन विचारधाराएं सबसे ज्यादा प्रभावशाली रही हैं। एक विचारधारा है डार्विन का विकास, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, एलिमिनेशन ऑफ द वीक, और इस विचारधारा ने बस आतंकवाद, इस विचारधारा ने दूसरे को दबा करके बस आगे बढ़ जाओ, इस प्रवृत्ति को कहीं हमको बदल दिया। एक दूसरी विचारधारा थी जिसने इस युग के जीवन को बड़ा भ्रमित किया, और वो विचारधारा थी कार्ल मार्क्स के मार्क्सवाद, उत्पादन के साधनों के ऊपर सर्वहारा का एकाधिकार हो जाए और वर्ग संघर्ष को प्राप्त करते हुए हम किसी भी तरह द्वंद्वात्मक भौतिकवाद में अधिक से अधिक अधिकारों को प्राप्त कर लें और उनका उपयोग कर लें। इस विचारधारा ने समाज में परस्पर द्वेष स्थापित किया, जिससे ये पूरा समाज जलता रहा। और तीसरी एक विचारधारा जो इस युग को की जीवन शैली को प्रभावित करने वाली रही, वो तीसरी विचारधारा थी फ्रायड का स्वप्न सिद्धांत, कि हमारे भीतर जो दमित वासनाएं हैं, वो दमित वासनाएं उनको किसी प्रकार से उन्नयन करते हुए उन वासनाओं का उन्मुक्त उपयोग किया जाए। और इस विचारधारा में कहीं उन्मुक्त भोगवाद को प्रचलित किया, और इन तीन विचारधाराओं का यदि कहीं जवाब मिला, और जो एक चरंतन जवाब था जिस उत्तर ने वर्तमान के ऊपर अतीत की विजय स्थापित कर दी, और वो विचारधारा थी श्रीमद् भगवद गीता की विचारधारा। आज के युग को यदि देखें तो आज विश्व में वर्तमान ने भूत को कहीं हाशिया पर डाल रखा है। हम केवल वर्तमान में जीना चाहते हैं, वर्तमान के सुख को चाहते हैं, जो चिरंतन सुख है उन चिरंतन सुख को हम प्राप्त करने के लिए कहीं भी उत्सुक नहीं है, और जो स्थायी वस्तु है उसको प्राप्त करने के लिए हमारे जीवन में कोई भी दृष्टि नहीं है। पर श्री भगवद गीता ने एक दृष्टि प्रदान की,
उपदृष्टि थी कर्म ज्ञान और भक्ति के सम्मिलित दृष्टि और वह दृष्टि श्री महाप्रभु ने विशेष रूप से अपनाई और श्री प्रेमावतार राधा कृष्ण मिलितम अंत कृष्ण बहिगौ आश्रय जातीय प्रेम का आस्वादन करने के लिए अवतरित श्री कृष्ण लीला के ही अभिन्न इतिहास क्रम में श्री कृष्ण के ही स्वरूप श्री प्रेमावतार गौर हरि ने वह अनर्पित शरि भक्ति कृपा करके हमको प्रदान की, जिस अनर्पित शरि भक्ति में केवल त्याग था। श्री महाराज जी ने उस अनर्पित शरि को शरि भक्ति को पूरे विश्व को प्रदान करने में बहुत बड़ा योगदान है। वे एक महान संग्राहक हुए, संग्रह करने की प्रवृत्ति उसके दो पद्धति है। संग्रह करने की प्रवृत्ति की एक पद्धति है चीटी की और संग्रह ग्रहण करने की, संग्रह करने की एक दूसरी पद्धति है वह है मधुमक्खी की। पश्चिम नारायण महाराज ये दोनों ही प्रवृत्तियां अपने सुंदरतम रूप में सामने आने। चीटी का स्वभाव होता है कि वह कहीं चावल में कहीं मिट्टी में मिली हुई मिश्री के कण को भी वह चुन देती है। इसी प्रकार श्री महाराज जी ने श्रीमद महाप्रभु की पद्धति को अपनाते हुए शास्त्र के विशाल सुमेर पर्वत के बीच से जो सार की वस्तु थी उस सार की वस्तु का संग्रह किया। श्री महाराज जी के श्री महाराज जी ने एक सार की जो वस्तु थी तो जो सार की वस्तु थी उस सार की वस्तु का आपने संग्रह किया एक चीटी की तरह से। और श्री भारतीय वैश्य भारतीय जो विचारधारा थी उस विचारधारा को कहीं उन्होंने संकलित करके उसके सार को सामने स्थापित किया। ये उनकी एक अपूर्वता है। दूसरी ओर उनकी जो संग्राहक प्रवृत्ति थी वो संग्राहक प्रवृत्ति मधुमक्खी की तरह से थी। जिस संग्राहक प्रवृत्ति में उन्होंने विश्व के सभी वस्तुओं का, विश्व के सभी प्रजातियों का और विश्व के विश्व मानव को उन्होंने एक संकलित करके श्री जीवन के पर तत्व को उन्होंने स्थापित किया। मेरे ऊपर श्री महाराज जी की बड़ी भारी कृपा रही। केवल भारतीय नहीं, श्री महाराज जी ने विश्व के अनेक अनेक देशों में विचरण किया और उन देशों में विचरण करके पूरे विश्व मानव को श्री महाप्रभु के अवदान से परिचित कराया और महाप्रभु के अनुगत बना करके जीवन के सर्वोत्तम लक्ष्य को उन्होंने प्राप्त कराने का एक दिशा निर्देश प्रदान किया, उन्होंने एक दिशा दी। यह उनका एक बहुत बड़ा योगदान था। श्री महाराज जी की एक बहुत बड़ी विशेषता रही कि उन्होंने केवल भीड़ भाड़ इकट्ठी नहीं की, उनके साथ में जो व्यक्ति जुड़े वे कहीं समर्पित व्यक्ति थे, वे कहीं बहुत बुद्धि के क्षेत्र में और विचार के क्षेत्र में परिपक्व जन थे। ऐसे परिपक्व जनों को उन्होंने एकत्रित किया। भीड़ को इकट्ठा कर लेना एक सामर्थ्य एक अलग बात है और बुद्धिमान जनों को एकत्रित करके और उनको ठीक रास्ते पर लगाना, एक बुद्धिमान व्यक्ति साथ में जुड़ता है तो वो न जाने कितने अन्य लोगों को जो भटके हुए हैं उनको भी रास्ते पर लगा सकता है। तो एक बहुत बड़ा योगदान था कि श्री महाराज जी के साथ में जो व्यक्ति जुड़े वे सबके सब
एक इंटेलिजेंसिया के साथ में भी संबंधित रहे, फिर कहीं एक बुद्धि प्रोद्ध वर्ग उनके साथ में जुड़ा और उस प्रोद्ध वर्ग को साथ में लेकर के महाराज जी का जो योगदान रहा वह उन प्रोद्ध वर्ग का बुद्धि का सदुपयोग करना और उनके द्वारा श्रीमद महाप्रभु ने जो मार्ग प्रदान किया उस मार्ग के द्वारा पूरे समाज को पूरे युग को दिशा प्रदान करने में उनका एक बहुत बड़ा योगदान था। श्री महाराज जी की एक अपूर्व विशेषता रही और वो विशेषता ये रही कि उन्होंने प्रचार के कार्य को कहीं स्थायी रूप प्रदान करने का प्रयत्न किया, प्रचार किया और उसके बाद में वह कहीं भूल गया। प्राय देखने में आता है कि वटवृक्ष जब उखड़ता है तो वटवृक्ष के साथ में उसकी छाया भी समाप्त हो जाती है, परंतु श्री महाराज जी का ने जो वटवृक्ष लगाया उस वटवृक्ष की एक विशेषता है कि उसकी छाया कभी भी समाप्त नहीं होगी और उसका एक कारण है और वह कारण यह है कि उन्होंने वह शास्त्रीय आधार प्रदान किया है। उन्होंने श्री महाप्रभु के जो सिद्धांत थे उन सिद्धांतों के उन ग्रंथों का प्रकाशन किया और ग्रंथ के रूप में श्री महाराज जी की जो कीर्ति है वह निरंतर बनी रही। श्री राजपंचाध्याय के ऊपर श्री कृष्णा चक्रवर्ती जी की, जीव गोस्वामी जी की, श्रीधर स्वामी की जो टीकाएं हैं, श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती जी के विभिन्न जो ग्रंथ थे उन ग्रंथों को उन्होंने जिस सुंदर प्रकार से प्रकाशित किया, श्रीमद् भागवत के ऊपर जो कार्य किया गया वह अद्भुत है। भक्ति रसामृत सिंधु और उज्जवल निर्मणि की जो टीका है, माधव प्रिय मेरे साथ में मिलकर के उज्जवल निर्मणि के जो विभिन्न दोनों टीकाएं हैं उनके अनुवाद में निरंतर निरंतर जुड़े रहे, एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट को लेकर के चले और श्री महाराज जी ने बहुत बड़े प्रोजेक्ट स्थापित किए और उन प्रोजेक्टों के द्वारा जो कार्य किया गया उनके द्वारा जो साहित्य दिया गया है वह साहित्य ऐसा स्थायी साहित्य है कि जहां वटवृक्ष की छाया कभी भी समाप्त नहीं होती, प्रायः वृक्ष के फल जाने पर उसकी छाया भी उसके साथ में चली जाती है। कुछ देर के लिए बड़े बड़े जो आश्रम है उनको देख उनकी स्थिति को देखने में आता है कि जब तक आश्रम का अधिष्ठाता रहता है तब तक वो आश्रम बना रहता है, वह संप्रदाय बना रहता है, वह स्थिति बनी रहती है और उस महापुरुष के चले जाने पर साथ हवा में जैसे गायब हो जाता है, इस प्रकार गायब हो जाता है। परम श्री भक्त वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज के द्वारा जो वटवृक्ष लगाया गया है वह वटवृक्ष कभी भी छाया विहीन नहीं होगा। वे एक महापुरुष होकर विराजमान स्वयं समुचित सुदुष्टुमन भवान भीम मद प्रसवर्गा भगवत पदाम्बरते निधाय याता सदनुग्रहो भवान। श्री प्रभु श्री गोविंद कृपा करते हैं संतों के माध्यम से, भगवान सदनुग्रह होकर के विराजमान है, संतों के माध्यम से कृपा करते हैं और श्री गोविंद ने हमारे ऊपर कृपा करने के लिए हमारे पास में श्री महाराज जी को भेजा था और उन महाराज जी ने संप्रदाय रूपी नौका को स्थापित किया। जैसे एक नाविक नाव से स्वयं तो नदी पार करता है पर नाव को अपने साथ में ले जाता है, नाव को छोड़कर के जाता है, इसी प्रकार और जिससे दूसरे लोग भी उसी नाव से पार हो जाते हैं, इसी प्रकार श्री महाराज जी ने जो विचार की एक नाव दी है जो संप्रदाय की श्रीमद् महाप्रभु के द्वारा स्थापित जो संप्रदाय है श्री महापुरुषो संप्रदाय उसकी जो नाव प्रदान की और एक स्थिर जो भजन की पद्धति थी वो पद्धति हमको प्रदान की। श्री महाराज जी ने कहीं समझौता नहीं किया, मैं उनके साथ में बहुत उनका जुड़ा रहा, उनकी मेरे ऊपर बड़ी कृपा रही, अत्यंत स्नेह रहा और मैंने उनको बहुत अच्छी तरह से ये पढ़ा कि महाराज जी कहीं भी बोली नहीं निकालते, वे कहीं भी बगल का बचकर निकल
रास्ता निकालते हैं, यदि कहीं किसी ने प्रवचन में कोई भी बात कभी गलत कह दी होगी, वे तुरंत ही उसका समाधान करते थे, तुरंत ही उसका संशोधन करते थे और कह देते थे बिना डर के, निर्भय होकर के, कि नहीं ये बात ऐसे नहीं है, ये बात ऐसे है। कितनी हिम्मत जुटा पाना किसी, और बड़ा हिम्मत वही जुटा पाएगा जिसने सिद्धांत को, विषय को बहुत अच्छी तरीके से आत्मसात किया होगा। कोई दूसरा कितनी हिम्मत के साथ में सभा के बीच में ऐसा भी कहेगा, नहीं ये सिद्धांत ऐसा नहीं है, ये सिद्धांत ऐसा है। तो श्री महाराज जी की एक बहुत बड़ी विशेषता रही है कि उन्होंने रूपानुगा उपासना पद्धति को कहीं व्यावहारिक रूप प्रदान किया। रूपानुपासना पद्धति की बात हम बहुत करते रहे, पर रूपानुपासना पद्धति को जीना यह एक बहुत बड़ी बात है, उसको कहना बड़ा सरल है, कहीं पढ़कर के उसे कहा जा सकता है, परंतु रूपानुपासना पद्धति को जीना यह बहुत बड़ी बात है। और रूपानुपासना पद्धति के चारों जो पक्ष हैं, पहला पक्ष होता है दर्शन, दूसरा पक्ष होता है उपासना, तीसरा पक्ष होता है कर्मकांड या भजन की रहनी, और चौथा पक्ष होता है वह है सदाचार। धर्म के ये चार पक्ष हैं जिनको हम कहीं कह सकते हैं दर्शन, कर्मकांड, उपासना और सदाचार। पर धर्म श्री रूपानुपासना पद्धति के दृष्टि से ये देखा जाए तो रूपानुपासना पद्धति का जो दर्शन था, रूपानुपासना पद्धति की जो भावात्मक और रागात्मक श्री प्रभु के साथ में आनंदमयी जो जीवन शैली है, उस शैली को एक वैष्णव के जीवन के आचार को जो रिचुअल्स है, जो कर्मकांड है, जो रिचुअल्स है, वैष्णव की जो रहनी है, उस रहनी को और एथिक्स को, तो फिलॉसफी कहीं ईश्वर के साथ में जो इमोशनल रिलेशनशिप है, उस रिलेशनशिप को, जो रिचुअल्स है उन रिचुअल्स को, और जो एथिक्स है उस एथिक्स को, इन चारों वस्तुओं में जो रूपानुपासना पद्धति से संबंधित है, मैं सामान्य बात नहीं कर रहा हूँ, मैं रूपानुपासना पद्धति की बात कर रहा हूँ, और रूपांगा उपासना पद्धति के ये चारों जो पक्ष थे, इन चारों पक्षों की पूर्णता श्रीमद महाराज जी के पूरे व्यक्तित्व में रही। आज वो व्यक्तित्व हमारे सामने नहीं है, वह महाराज जी प्रकट रूप से हमारे सामने आज अंतर्हित होकर के विराजमान है, हमारे सामने नहीं है, परंतु उन्होंने जो दिशा प्रदान की है उस दिशा का हमको कहीं न कहीं अनुसरण करना है। हम सूर्य नहीं बन सकते हैं, सूर्य के अस्त हो जाने पर सूर्य की कृपा से जो दीपक प्रज्वलित हुआ है, उस दीपक की यह नियति है कि भले वह सूर्य के समान प्रकाश न कर सके, परंतु वह जलता रहे, जलता रहे, वह जितनी उसमें सामर्थ्य है उस प्रकाश को देता रहे। हम महाराज जी के श्री चरणारविंद में यही वंदना कर रहे हैं कि उनकी कृपा के द्वारा उन्होंने जो हमको प्रकाश दिया है, उस प्रकाश का हम सदुपयोग कर सकते हैं, अपने जीवन को आलोकित कर सकते हैं और अपने आसपास के जीवन को भी आलोकित कर सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने शब्दों को यहाँ महाराज जी के श्री चरणारविंद में पुष्पांजलि समर्पित कर रहा हूँ, प्रणत निरूपण कर रहा हूँ। वे हमारे ऊपर सदा विराजमान होकर के अलक्षित रूप में भी हमारे सामने सर्वदा विराजमान होकर के हमको मार्ग निर्देश प्रदान करते जाए। उनका अभाव इस समय यदि कभी हम खिसकेंगे तो उनका अभाव हमको सर्वदा सर्वदा खलेगा। हमारे ऊपर से एक बार तो ऐसा लग रहा है जैसे छत रह गया है, एक पूरे युग को एक दिशा देने वाला एक नेतृत्व हमारे सामने से दूर हो गया है, पर फिर भी उन्होंने जो दिशा दी है उस दिशा को पकड़ करके उसी को, उस प्रकाश को अपने जीवन में अपनाते हुए हमको आगे बढ़ना है। हम दीपकों की यही नियति है कि हम चलते रहें, चलते रहें। तो किसी चरण में पूर्ण को बंधन वांछा उपदेश कृपा पत्रा नाम पावन को वैश्य अभी हमारे वस्तु में उपस्थित श्री गोपेश्वर चतुर्वेदी जी
योर गुरु जी के और आपके मध्य में इतना स्नेह प्रिय सान्निध्य और जो कि संबंध रहा है आज गुरु जी के चरणों में आपको जो पुष्पांजलि समर्पण है। कृष्ण दे रहा हूँ तो अभी दो तीन जगह यहाँ उतरे
भले मठ में नहीं आए, वहीं पे हाथ जोड़ के चले गए, लेकिन झांझा में लेके गया राम सिंह छात्र माओ महाराज जी स्वयं मेरे साथ में। बोले भैया बड़ा अच्छा हो रहा है महाराज जी, आपके आशीर्वाद से अब जब लैंड चालू स्टीकर से हो जाएगी तो ब्रह्मकुंड में भी गंगा पानी नहीं आएगा। बोले भैया बड़ा अच्छा है, इसका भी होना चाहिए। तो और धन के प्रति कृष्ण जन्म में कार्यक्रम था, उसने परमिशन नहीं दी, बड़ा प्रयास किया। महाराज जी ने प्रार्थना की, बोले भैया ऐसा है तो पता तुम क्या कहते हो, महाराज जी धार्मिक कीर्तन के लिए कोई आवश्यकता नहीं है मर्जी की। महाराज जी ने चलो और महाराज जी चल रही तो सामगार क्या आकर के एक दरोगा था, उसने रोका तो उन्हें झाड़ से अटक कर दिया। तो महाराज जी ने जरा भी रुके नहीं, बिल्कुल वो ठीक है, मैंने प्रोपोज किया क्या हुआ कर्म कर्म उसका, लेकिन महाराज जी ने कहा हाँ धर्म कार्य से यदि कीर्तन में वरदान आओ तो मैं जरूर चाहे पुलिस प्रशासन हो विदेश है नदी। ये हमारे धार्मिक कार्यक्रम निर्विघ्न हो, निर्भयता पूर्वक हो, उसके लिए महाराज जी से जब भी कोई प्रार्थना की जाए, कृष्ण जी का कोई संकट आए, कभी कोई परामर्श देना हो, कोई जो है व्यवधान महाराज जी से प्रार्थना हो, महाराज जी स्वयं कृष्ण जन्म मिले तुरंत महाराज जी पधारे, तुरंत पधारे। जहां जहां कोई बात हो तो महाराज जी की कृपा दुर्वासा गोलिन मठ में तमाम व्यवधानों के बाद में मंदिर बनके तैयार हो गया। एकदम बुलाया है भैया दो करोड़ रुपया लग गया, लेकिन इतने व्यवधान है गोशा अच्छा होती है तो छोड़ दिया जाए। महाराज जी ऐसा आपका आशीर्वाद ऐसे कैसे हो जाए, स्थापना होगी सब विराजमान लोग जरूर ठाकुर जी की स्थापना होगी और आपका संघर्ष पूरा होगा। खैर महाराज जी के आशीर्वाद से वो सब निर्विघ्न संपन्न और आज वह भी मन सफल मन के मान उनकी कृपा उनके आशीर्वाद से हम सबको जो बहुत आलोकित करता रहेगा। तो कोई भी जीवन की स्थिति में कहां से बताऊं तो यहां कोई अड़चन हो ऐसा भाव को दृष्टि से जाना ब्रज का प्रभाग है, इस ब्रजभूमि का प्रभाग है, भारत भूमि का प्रभाग है। जैसे बड़े बड़े विद्वान बैठे हुए हैं कहीं परंपरा में कोई तालमेल कहीं भी नहीं, कितने लोग एक तरह से जहां चर्चा हो जाती है इतना जो अंतरराष्ट्रीय पर ख्याति हो, लेकिन धार्मिक कर्मकांड में कोई घटावा नहीं, कोई प्रचार की मूर्त जो परंपरा में फंडामेंटल जो आपके प्रिंसिपल्स हैं उनका कोई कंप्रोमाइज नहीं मिली। ये मैं कहता था कि मैं उनको ही गिनाता था, जब चर्चा होती थी तो मैं कहता था कि महाराज जी को देखो सब कुछ में प्रिंसिपल्स में कोई कभी कोई कहीं भी कोई कंप्रोमाइज कुछ नहीं। तो ऐसे महापुरुष का सामने चले आना और आपकी है मेरे तो व्यक्तिगत जीवन का बड़ा अभाव हो गया, मैं बड़ा दुर्भाग्यशाली रहा कि मैं अंतिम दर्शन कर सका पुनः प्रभु के चरणों में और महापुरुष के चरणों में। अभी हमारे मध्य में स्वामी जी श्री परशुराम के आचार्य ब्रजाचार्य पीठ के गुरु स्वामी श्री दीपक कुमार जी, अभी गुरु जी को जिन्होंने युगाचार्य की उपाधि दी थी और जो गुरु जी से बहुत संबंध रखते हैं, आज हमारे मध्य में उपस्थित श्री दीपक गोस्वामी जी भी आज गुरु जी के चरणों में कुछ पुष्पांजलि दें। श्रीमद ब्रह्म समुद भव मुनि वरो यो नारदाख्य परिभवाग्न मविष्ट दोहम
तीर्थास्पदं शिव विरंच नूतं शरण्यं भ्रत्यातिहं प्रणत पाल भवाद्विपूतम् वन्दे महापुरुष ते चरणारविन्दम्। प्यारे वैष्णवों, उपस्थित विद्वज्जनों, आप लोगों के बीच में एक ब्रजवासी बालक बैठा है। महाराज जी से हम ब्रजवासियों का एक सहज स्नेह था। क्यों? ब्रजवासी विद्वत्ता नहीं देखता, ब्रजवासी न किसी संप्रदाय को देखता, न किसी परंपरा को देखता। ब्रजवासी देखता है तो रागम होगा भक्ति और प्रेम को देखता है। महाराष्ट्री जीते जागते रागानुगा भक्ति की प्रतिमूर्ति थे। इसलिए महापुरुष चैतन्य के बाद अगर ब्रजमंडल में, संपूर्ण ब्रजमंडल में एकत्रित होकर किसी का वंदन किया था तो वो अकेले महाराष्ट्री नारायण महाराज थे। देखिए महाराज, महामंडलेश्वर जगत गुरु विश्व गुरु, पता नहीं क्या क्या नाम है, ये धर्म संसदें वगैरह, ये सारे आपके अखाड़ा प्रसाद वगैरह वगैरह देते रहते हैं, लेकिन एक भी धर्माचार्य आ जाए हम लोगों के सम्मुख, ब्रजवासियों के सम्मुख, और आकर एक ये कह दे कि ब्रजवासियों ने हमें सम्मान दिया। क्यों महाराज? ब्रजवासी तो एक सीधी रास्ते में जीता है, हमारी परंपरा है ब्रज की महाराज। क्या अगर आप हमारे अपने हैं तो आ प्यारे, और नहीं तो जा सारे। सीधी सी बात है, और यही एक ऐसा कारण था महाराज जिसके बारे में स्वयं व्यास जी ने और सुखदेव जी ने लिखा, यासा हरि कथो गीतम पुनाति भुवनत्रयम्। ये केवल ब्रजवासियों की विशेषता है। कौन ब्रजवासी जिसके बारे में उद्धव को शंका था, क्योंमा स्त्रियो व्यनचरी व्यभिचार गुप्त। सोचिए महाराज, उस रागानुगा भक्ति को हमारे महाराष्ट्री ने, जिसे संपूर्ण ब्रज ने युगाचार्य कहकर स्वीकार किया, केवल एक प्रेम देखा, तो उनमें हमेशा प्रेम था जब भी आप मिली। अगर कई बार मैं व्यक्तिगत मुझ में बड़ी कृपा, उनका स्वास्थ्य खराब भी रहा, मैं आ भी गया तो भी मुझसे मिले, लोगों ने मना किया, आधा महाराज जान लिया, कई लग गया, अरे नहीं अरे नहीं आकर, और बड़े बैठ के प्रेम से यहाँ आकर पूछा गया, हम ब्रजवासियों के साथ बैठ के उन्होंने तब तक उनका स्वास्थ्य सही चला था महाराज। कोई नहीं पा सकता जिस तरह उन्होंने मधुकरी पाई है, कि बिल गोपियां बनाती रहती थी रोटियां, और महाराष्ट्री और उनके साथ आने वाले वो सब लोग पाते रहते हैं। उसको देखकर लगता है पिता ही अहिर की छोरियां छछिया पर छाछ पे लाज न करें। इतिहास व्यतीत करता है, बल्ला बल्ली करता है। महाप्रभु ने एक ही बात कही कि जब तक प्रेम नहीं आएगा इस शरीर में, देखिए बात, चैतन्य महाप्रभु कलि पावन अवतार ने अपने संपूर्ण जीवन में शिक्षा तक लिखाई थी, इसके अलावा कहीं कोई ग्रंथ नहीं है, और उस शिक्षा तक में जो उन्होंने एक बात कही है, उस सीधा सीधा ब्रजवासियों की बात कही है, मैं धनम ब्रजवासियों को चाहिए मिलता, अगर ब्रजवासियों को धन चाहिए तो महाराज आप सोचिए, ब्रजवासी तो वो व्यक्ति है जो
भारतवी में जी का जागता रहता था हमेशा, जो कारों के खजाने में बैठकर भूखा मरता है, वो ब्रजवासी जिसके बारे में क्या कहा गया है, स्वयं इंदिरा सस्वतक्ष्मी। हमारे बिल्कुल महाराज, हमारे बच्ची महाराज की उसने देखी, उन्होंने लिखी है कि जिस समय नंदोत्सव मत रहा है उस समय लक्ष्मी बंधनवार बांधती डोले, स्वयं लक्ष्मी बंधनवार बांध रही है गोपी के दरवाजे पर बिना बुलाए सवेनते बोले। कोई गोपी उससे बात नहीं करना चाहती, सब गोपियों को लग रही है हम तो लाला का दर्शन करने जाएंगे, हम लाला का दर्शन करने जाएंगे, हम लाला का दर्शन करने जाएंगे, बिना बुलाए सवेनते बोले। यद्यपि देखिए महाराज, ये तो संसार है, जिसे आना है उसे जाना जरूर है महाराज, लेकिन गोरखपुर ने बड़ा सुंदर शेर कहा है कि जाना तो वो जिसपे हो जमाने भर को फक्र, जाना तो वो जिसपे हो जमाने भर को फक्र, वरना हर दुनिया में इंसान पैदा होता है मरने के लिए। महाराज जी गए नहीं हैं, इसको निकाल दीजिए, मैं कभी भी स्वीकार नहीं करूंगा। अगर आप मेरे सामने तुलसी दल और शालिग्राम हाथ में लेकर भी कह देंगे तो हम ब्रजवासी लोग इसे स्वीकार नहीं करेंगे कि महाराज जी चले गए। नहीं करेंगे हम किसी कीमत पर, अक्षकी के गांव वाले, क्योंकि हम सीधे उसी राजाओं का भक्ति में जीते हैं महाराज। आज भी अक्षकी के गांव में आप आइए, आपको ताजा मक्खन नहीं मिल सकता, नहीं मिल सकता, तो हमें पता है अभी वो आएगा। देखिए 5,500 वर्ष हो गए महाराज, बरसाना राधा रानी का है, नंदगांव कृष्ण का है, किसी भी जाति में कोई वैवाहिक संबंध नहीं हुआ है आज तक, और जबकि दोनों में अनन्य धर्मी भी है, अनन्य धर्मी भी है, लेकिन वो भी ऐसा नहीं कर रहे, हम आज भी उसी संबंध को जी रहे हैं। ये महाराष्ट्री को आप देखिए महाराज, उन्होंने देखा जब नंदगांव जाते थे दफ्तर बैठे थे, बरसाना आते थे, कई बार चर्चा हुई, जब योगाचार्य की बात हो रही थी तो बस उस पर हल्की सी चर्चा हो गई थी, यदि भक्त भक्त श्री रंग गए धर्म की धर्म विदा माधव महाराज साक्षी है, कितना सहजता से जो हम ब्रजवासी सीधी सीधी बात करते हैं, हमें शास्त्र नहीं चाहिए, हमें प्रमाण नहीं चाहिए, हमें वो चाहिए जो हमारा अपना है। गोपियों ने उद्धव से यही कह दिया था, उद्धव कृष्ण एक बात बता दो, निर्गुण है तो हमारी गैया कौन दूर है, बस एक शब्द, गैया कौन दूर है। और आपको मालूम है हमारे भट्टी, आपने अभी हमारे पूज्य विद्वत चरण भट्टी जो है शुक्ला जी, हमारे परम श्रद्धे हैं, विद्वत भी हैं, उन्होंने भी एक बात कही महाराज जी के टीका के बारे में, राजपन चले विश्वनाथ चक्रवर्ती की भी है, सुबोध जी भी है, और कई टीका है, सिद्ध स्वामी की कई टीका है, सिद्ध स्वामी का भी है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपको महाराज जी की उस टीका का, उस टीका का मूल बिंदु कहां है, उन्होंने टीका की उस टीका का मूल स्रोत कहां है, तो आपको तो एक ही टीका देखनी पड़ेगी, नारायण भट्ट की रसकल्ला दिन, अद्भुत टीका, राजा मुरा भक्ति पर जो रसकल्ला दिन टीका है नारायण भट्ट की, महाराज राजपंचाध्याय पर और दशम पर जैसे टीका है, अनुवाद बाद में हमारे कई पूर्वजों में उन्होंने
किया है, कारिकाएं तो आती रहती है, टीका होती टीका पे कारिकाएं लिखी जाती है, वो भी होता है। तो हमसे एक बात कहते हैं कि हमारे बच्चे में आज की गोपियां एक बात कह देती है कि जब उद्धव आया तो भैया ने एक ही बात पूछी थी, कोई बात ही नहीं पूछी, कितने दिन हो गए रो रहे हैं, जो कुछ भी हो गया सो गया, एक ही बात पूछी भैया ने कि मेरे खदवा को मनमन लगे ना लगे उदो साझी बता, मेरे कृष्ण का मन मथुरा में साझी पति के यहां वहां लग गया ना पक्की। और देखिए महाराज ये ब्रज है प्रेम है, ठाकुर जी ने एक ही पर एक लाइन कही है, कहीं दूसरी जगह कही हो किसी के बारे में तो आप आ जाइएगा, मैं बालक हूं क्षमा सहित अनुरोध कर रहा हूं। ठाकुर जी ने केवल ब्रज के बारे में कहा कुछ हो वो है ब्रज विस्तृत ना है। और भास्त्री ब्रज प्रेम से पूर्ण तय आत्मा भी थे, अगर मुखरित मंजूषा कही जाए ब्रज प्रेम की तो महाराज को देख के लगता था कि कोई ब्रजवासी सामने से आ रहा है, ब्रज में पैदा होना ब्रजवासी नहीं है महाराज, ब्रजवासी भी होते हैं, ब्रजवासी भी होते हैं, जिस ब्रज में ब्रजवासी पैदा हुए उसमें आकाश और पाताल भी पैदा हुए थे महाराज, ऐसा नहीं। लेकिन देखिए उनमें अंतर था, हम ब्रजवासी सीधी सीधी बात करते हैं, हमें अपनी बुराई कहने में कोई आपत्ति नहीं है, लोगों में महाराज अगस्त बगस्त भी पैदा हुए सत्तासुर नक्तासुर जो भी क्या नाम है जाने उनका नाम लिया, ब्रजवासी तो इसलिए नाम ले देते हैं, हमारे आचार्य सब कहते कहते कर महाराज जी से मेरी चर्चा हो गई थी यही बैठ कर, तो उन्होंने वो दो पुस्तक दी थी माधव महाराज के सामने मेरे, तो मैंने उनसे कहा था महाराज तो बोले भाई देखो हम लोग इनका नाम ले लेते हैं ना अस्त्रों का, ये सोचिए हम इनके उद्धार को और आगे बढ़ा रहे हैं, ये सोच एक ब्रजवासी नहीं हो सकती किसी दूसरे को। याद रखिए महाराज जी हमेशा आपके साथ हैं, एक बात। और अंत में मैं दो शब्द कहकर उनके बारे में तो कुछ कहना, लियो बहु मौन जो जवाब दियो वाणी ने, वो वाणी के वैसे नहीं है महाराज जी, एक शब्द कहकर एक जो शेर है महाराज उसे अपने ध्यान रख लीजिए, है छुपी दिल में तस्वीर यार जब जरा गर्दन झुकाई देख ली, महाराष्ट्री हमारे दिल में विराजमान है हमेशा और रहेंगे जब तक सृष्टि रहेगी, बस सोचिए आप है जब तक जिंदा है महाराष्ट्री, जब तक सृष्टि है तब तक महाश्री सबके हृदय में जो प्रेम से प्रभावित है रागानुगा भक्ति को मानने वाला है, अगर कोई असुर है तो महाराज उसके बारे में तो दंडोत करने से फायदा है, इसलिए पुनः महाराष्ट्री को बारंबार वंदन करते हुए कि आज उन्होंने एक बार इस पूरे समाज को इकट्ठा किया, ये मठ है महाराज और मठ मठ की तरह होता है जो कभी समाप्त नहीं होता, बस एक बात याद रखिए महाराज श्री एक थाती रख गए आपके पास कि मठ जो है जितने भी है महाराज श्री के द्वारा स्थापित वो आपके पास अमानत है और अमानत में खयानत करने वाला कभी क्षमा नहीं किया जा सकता, राधे राधे। भक्ति विनंद भागवत महाराज जो इनके विषय में अपना प्रकाश पुरंदर